जानते हैं बोरवेल की खुदाई करते समय अचानक ये पाइप बहुत ही तेज स्पीड से जमीन से बाहर क्यों आने लगता है। तो दोस्तों, जमीन के अंदर पानी चट्टानों के बीच फंसा हुआ रहता है। ऐसे में जब कोई मशीन इसमें ड्रिलिंग करके छेद करती है तो ये पानी तेजी से बाहर आने लगता है। लेकिन इस पानी को आखिर कैसे रोका जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, कई बार तो जमीन के अंदर से पानी के साथ साथ गैसें भी बाहर निकलने लगती है। इस गैस को रोकने के लिए लोग लोहे की रोड को कुएं में डालकर बंद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन दबाव इतना ज्यादा होता है कि ये भारी भरकम लोहे की रोड को भी बाहर फेंक देता है। और तो और इस पर कितना भी भारी पत्थर रखने की कोशिश करे तो भी ये बंद नहीं होता है। तो दोस्तों, इस तरह की पानी और गैस की लीकेज को रोकने का एक ही तरीका है कि जमीन के अंदर धमाका कर दिया जाए, जिससे आसपास की मिट्टी कुएं के ऊपर खिसक कर उसे बंद कर दे।